नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल HKT जयपुर पे। तो सबसे पहले आपका नाम बताओ। सर मेरा मोइन खान नाम है। मोइन खान जी, कहाँ से आए हो आप? सर जयपुर से। जयपुर से। तो जयपुर में आपको पता है आप जिस जगह से आए हो उसका जगह का नाम है राइसर प्लाजा। जी जी। जहाँ पे आप मोबाइल का काम करते थे। राइसर प्लाजा गढ़ कहते हैं पूरे को, कोचिंग लाइन को। सबसे सामान भी वहाँ मिलते हैं, कोचिंग भी। तो वहाँ को छोड़ के यहाँ कैसे? सर यहाँ फैसिलिटी मिलने लगी और भी वीडियोस देखी है आपकी HKT की, और लेकिन पर फैसिलिटी यहीं अच्छी मिली है सर। IC में बहुत अच्छा काम सिखाया जाता है। तो दोस्तों ये फीडबैक थे। मैं इनके उज्ज्वल भविष्य की कामना करता हूँ। आज ये इनका सर्टिफिकेट है। सब क्लैपिंग करो सब एक बार इनके लिए।